तो फैमिली देखो, ये वाला मछली से आज हम लोगों का खाना में सब्जी होगा, ये वाला मछली ना। तो हेलो फैमिली, गुड मॉर्निंग। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो फैमिली देखो, आज हम लोगों का सब्जी मॉर्निंग का जो सुबह का सब्जी है मछली। तो वैसे हम लोग का जो ऊपर में वो खिची है ना, तो वो खिची निकलने वाला था ना, लेकिन बारिश बहुत दे रहा है। देखो उधर साइड में तो बारिश बहुत दे रहा है। हाय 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 ब्रो, देखो वो भी पैकेट दे रहा है। तो अभी ये वाला मछली अभी रख देगा, क्योंकि ना वो हम लोग की चीजें खाने वाला हो, जो आप लोगों को पहले वाला वीडियो में भी दिखाया था ना। तो इसलिए अभी दूसरा सब्जी बनेगा। कौन सा सब्जी? वैसे सब्जी नहीं, ये घर पे हैंड उप। तो देखते हैं, चलो देखो ये वाला, ये हैंड उप है। अभी ये वाला हैंड उप, तो हम लोग कार्बी में हैंड उप, ट्रेडिशनल हैंड उप। तो देखो इधर में बहुत मेहनत का बना फैमिली, देखो इतना सा मिला है। तो ऊपर में भी वैसे नहीं है, तो हम लोग पूरा निकल दिया वो ऊपर में, लेकिन इतना सा मिला है। वो पूरा मेहनत लगा, लेकिन वैसे ना वो बारिश भी गिर रहा था ना, इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम हुआ है ना। तो कुछ नहीं, देखो इतना सारा मिल गया अभी खाने के लिए। अभी ये वाला मछली से पकाएगा ना, ये हम लोग का भाषा में वो फिट्टी बोलते हैं ना, फिट्टी। तो ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा इतना सा, जो हम लोग का छोटा सा फैमिली है ना, तो इसलिए ये वाला तो हो जाएगा। अभी पूरा सफाई कर लिया। तो ये सफाई करने के बाद एक साथ में वो तेल के साथ बनाएगा ना।
अभी तेल भी डाल दिया। वैसे प्याज नहीं है ना? नहीं है तो अभी वो मसाला दे देगा अभी। Alhamdulillah. Hai hai luôn.